मैं उसे गलत नहीं कहता, क्योंकि वो सही थी अपनी जगह। गलती सिर्फ मेरी थी, मैं ही उसे समझ नहीं सका। वो तो वही कर रही थी जो उसका दिल करता था, और मैं वही कर रहा था जो मेरा दिल करता था। मैंने हर बार ये तो सोचा यार कि वो बात नहीं करती है मुझसे, मगर ये नहीं सोचा कि वो बात क्यों नहीं करती है मुझसे। लेकिन अब रियलाइज़ होता है कि काश उसे इतनी अहमियत ना दी होती, उसे रोकने के लिए इतने कॉल्स और मैसेजेस ना किए होते।